बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमाई शैतान की तरफ से होती है। बस जब किसी को जमाई आए तो कोशिश करे जहां तक हो सके उसे रोके, क्योंकि जब कोई जमाई लेते हुए हा हा करता है तो शैतान उस पर हंसता है। अल्लाह पाक हमें शैतान से महफूज रखे। शुक्रिया।